आज हम जो ट्रैक की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं ना, उसका नाम है जैसन वॉरियर्स। आपको अली एक्सप्रेस लिखने को बहुत महंगी मिली है, इसीलिए एक ऐसी ऐप से उसका नाम नहीं बताया, तो जल्दी से इसे शुरू करते हैं उसकी अनबॉक्सिंग ट्राई को। पीछे देख ये जहाँ पे इसके सर में मम्मी है, क्या पकड़ा है, एंड चलिए जी कितना चल रहा है इस ट्राई करो। देख सकते हैं जैसन वॉरियर्स, ये जापानी में कर रहा है, ये उर्दू में उतना चाहिए। तो जल्दी से हम इसे अनबॉक्स करते हैं। जापान का इतना जो ब्रांड, और तो जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं। उस पहले इसके ये खोल लेते हैं, मैं जापानी है, इसकी सीली से कुछ तस्वीरें दिखेंगे। जैसन वॉरियर रोबोट जैसन ये है हमारा टॉय, जो कि कमाल को लग रहा है ना, मुझे तो बहुत कमाल को लग रहा है। भाई को भी लग रहा है, मुझे भी लग रहा है। तो जल्दी से मैंने इसके बैक साइड देखते हो आप, बैक साइड, इसका बैक साइड तो पहले ही दिखा दिए, निकाल लिया इसके साथ क्या था, छोड़ सही भाई ये क्या था, ये देख सकते हो आप, कितना कमाल का एक तस्वीर आ रही है। इस फर्स्ट वन को तो मैं रेट दूंगा 10 में, देखो भाई क्या है ये, क्या है ये, क्या है इसकी सीली, इसके साथ कोई और भी सीली आ रहे हैं कार्टून में, देख सकते हो भाई। जैसन वाइट, ये बैटमैन है, ये इसे बंद करके आपको दिखा देते हैं पीछे वाले से। ये हमने मंगवाया है ऑफिशियली अमेज़न से, अमेज़न पाकिस्तान से। एंड ये देखो इस टॉय का तो बहुत रेट देनी चाहिए। ये टॉय हमारा यार, ये क्या कितना फनी है। हाँ यार ये बहुत ये ना फनी है कि इसकी तो भाई बैक साइड है ये, भाई इस बैक साइड में इसका क्या लग रहा था, इसीलिए टॉय नहीं निकल पा रहा था। इतना आस्था चीज इतना टाइम कैसे यार, मैं भी हैरान हूँ। खुल यहाँ से भी थोड़ा खुल जा, अभी आखिरी जा, अभी निकल गया। ओ देखो इसे गाइस, कितना अच्छा है ये टॉय, खिलौड़ी मिलाड़ी सब कुछ। भैया ये टॉय मुझे दे दो। हाँ ठीक है, ये तू ले ले। नेक्स्ट जो हमने माइकल मायर्स का किया वो मैं ले लूँगा, इसका मैं भाई का भी वक्त आएगा, भाई का वक्त आएगा। जैसन वॉरियर है गाइस, 13 है, जैसन वॉरियर 13 है। ये पता नहीं क्या पता नहीं इसे क्या बोलते हैं, मतलब थोड़ा टाइप है। नेक्स्ट ये बोर्ड भाई जैसन वॉरियर है, कहा था ना जैसन वॉरियर है। जैसन वॉरियर जो है ना सबसे अच्छा है। भाई जैसन वॉरियर मुझे भी पसंद है, एंड भाई को सबसे ज़्यादा पसंद है, लेकिन एंड भाई का एक वक्त आने वाला है, इसीलिए जैसन वॉरियर को गाइस इसका वक्त वो नहीं आ सकता, पता नहीं क्या चिप टाइप चीज़ है। ये एक वीची नहीं, पता नहीं इधर सच्चाई मौत वाला है, मतलब इधर वो लगा है ना गोल गोल सा। नेक्स्ट जो है ना ये
खुल गया। ये इसे पता नहीं क्या बोलते हैं गाइस, ये मतलब डब्बा टाइप की। जो नेक्स्ट है ना वो एक हेड है, वो ये गंदा स्लाइड है भाई। ये हैंड है, मतलब हाथ में पकड़ा है इसने। ऐसे तो लेदरफेस को 2022 वाला भी था ना, वैसे ही स्टाइल हम उससे बना सकते हैं। उसे दे दो भाई, लेदरफेस को ये हैंड दे दो। ये कितना मस्त है ना। नो नो पता नहीं किसका किल किया गाइस। मैंने जेसन वॉरियर की ये वाली मूवी तो नहीं देखी है, बट कार्टून देख लिए हैं मैंने गुल्ली मुल्ली में। ये नेक्स्ट है इसका मास्क भाई, देखो कितना अच्छा है, कितना अच्छा है। ये थोड़ा सा कटिंग लग रहा है लेकिन छोटा सा है मास्क। नेक्स्ट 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 ला रहा हूँ गाइस। वो क्या है? ये हैंड है जिसे मुक्का मारेगा साला, जिस नाइफ से वो काटेगा मेरा फेस। ये इसको इसका ये मतलब जेसन का ही है। सर में कुल्हाड़ी लगी थी यार, वो मूवी तो मैंने देख ली है। ये जेसन का हेड है। हाँ ये जेसन है गाइस ना, टकलू भी है, इसका मुंह भी देख लो, जेसन है। देखो मास्क पहना दिए, फिर असली पता चलेगा कि मैं सच कह रहा हूँ। तू तो सर्च करने लग गया, तू तो सर्च करने लग गया। ये भी लगा देते हैं इसके कुल्हाड़ी। देखो गाइस, हाँ मैंने कहा था, मैंने ये वाली मूवी देख ली है, मैंने भी देख ली है कब का। मैं इससे भी पहले इस मूवी को देख के हूँ यार। अब वही है ना नेक्स्ट, ऑब्वियसली है हमारा इसकी नाइफ, मतलब चाकू से पता नहीं क्या बोलते, इसकी हथौड़ी। एंड नेक्स्ट है इसकी एक और हथौड़ी। एक हथौड़ी में इसके एक हथौड़ी इसके सर में लगाता। हाँ भैया, एडो भैया वक्त आने वाला है, बस मैंने अमेज़न वाले को नहीं, अली एक्सप्रेस वाले को बोल लिया है, अब वक्त आएगा वो बुराई कल्ला दूंगा बड़ी मुश्किलों से, ठीक है। ये पता नहीं क्या है, कटर है, मतलब कटर से काटते हैं ना ऐसे। ये नेक्स्ट है हमारा कब्र खोदता है ना, कब्र क्यों नहीं खोदे वो बताओ। कब्र खोदता है, सर में मारता है, सर में मारता भी है वो। एंड नेक्स्ट भी एक ऐसी कब्र खोदने वाली चीज़ है, बट पता नहीं क्या बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा फाइनली जेसन वॉरियर, कुल प्लास्टिक लगा था जो। ओह जेसन वॉरियर, ये देखो, ये पता नहीं छत है एक, मतलब सीढ़ी, मतलब वो वाला सीढ़ी चढ़ने वाला, जाने वाला नहीं। ये पता, ये सजाए मौत वाली लगा दिए हमने। क्या लिखा है आप खुद देख लो, सही लगाया है ना, सही सही। नेक्स्ट अपना खुद का जैसन, जैसन सजाऊंगी तो किसको, मुझे नहीं बताया। ओह टूट गया, ये टूटा हुआ था, ये बन भी सकता है, ये ठीक बात है भाई। एंड इसका मांस निकाल के देख लो, वही था, मुझे बता था। देखो गाइस कितना अच्छा सा ये। अभी वीडियो गाइस